तो हेलो गाइस, मैं हूं जीवन गाठी और आज के वीडियो में मैं बताऊंगा कि कभी कभी हमारे फ़ोन की वॉइस नहीं आती। उस प्रॉब्लम को सोल्यूशन के लिए आप सबको मैं एक ऐप के बारे में बताऊंगा। इस ऐप का नाम है ईयरफोन। ये वाला ऐप है। ये ऐप आप डाउनलोड कर सकते हैं। ईयरफोन मोड ऑफ। कभी कभी हमारे फ़ोन के सिस्टम में कचरा जाने से ऐसी प्रॉब्लम आने लगती है, तब आप ये ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। इस ऐप के ज़रिए आप अपने मोबाइल की वॉइस वापस से ला सकते हैं। यहाँ पर आप थोड़ी देर इंतज़ार करने के बाद गो पर क्लिक करें। तो आपको करना कुछ नहीं है, ये ऑन करने ऑफ कर देने का है। ऑफ करने के बाद आपके मोबाइल की वॉइस फिर से चालू हो जाएगी। ऐसी जानकारी जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।